हेलो दोस्तों, आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं इस वीडियो में आपको टॉस मैच कर बताऊंगा और डेली आपको टॉस मैच का अपडेट दिया जाएगा। डेली आपको प्रॉफिट कराया जाएगा, तभी आपको प्रॉफिट हो पाएगा, नहीं तो ऐसा लॉस हो सकता है। तो बहुत कुछ बातें हैं जो मैं आपको तो डेली आपको टॉस मैच करना दिया जाएगा, डेली आपको प्रॉफिट करना तभी आपको प्रॉफिट हो पाएगा, नहीं तो ऐसा लॉस हो सकता है। आप जल्दी से जाइए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको हमेशा टॉस मैच का अपडेट दिया जाएगा, हमेशा आपको प्रॉफिट कराया जाएगा, तभी आपको प्रॉफिट हो पाएगा, नहीं तो ऐसा लॉस हो सकता है। तो इस जाएगा उस टाइम में सारा अभी हम आए हैं कुछ खाने पीने के लिए। चलिए, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब